भी जब भी आप देखेंगे इसको मंडी में पड़ी हुई सब्जी को, ये अलग नजर आएगी। इसकी चमक और इसकी फ्रेगरेंस जो है इंतहाई आला और इंतहाई खूबसूरत देखने में मंडी में नजर आती है, और इस्तेमाल में तो कमाल की चीज़ है। ये देखें इसकी अभी ये गोभी मेरी जी प्लीज, ये देखें बिल्कुल ये ख़त्म हो गई थी गोभी। अब इसके कलर देखें, इसकी बनावट देखें, और गर्मियों में इतना बड़ा फूल नहीं होता, ये ज़मींदार लोग बिल्कुल अच्छी तरह समझते हैं।